आपने अक्सर सुना होगा लोगों को कहते हुए कि मेरे घुटनों की ग्रीस ख़त्म हो गई है, मुझे हड्डियों की प्रॉब्लम हो गई है, मुझे बैठ के जब मैं खड़ा होता हूँ या खड़ी होती हूँ तो बहुत दर्द होता है, कमर में दर्द होता है। आज का वीडियो बहुत खास है आपके लिए। दोस्तों, घुटनों का दर्द, हड्डियों संबंधी समस्याएं और मतलब मैं बता नहीं सकती। आजकल ये इतनी ज्यादा हो गई है ये प्रॉब्लम कि आप हर एक दूसरे तीसरे व्यक्ति को इस समस्या का सामना करते हुए देखेंगे। और दुख की बात यह है कि आज पहले ये बुढ़ापे में ये बीमारियां होती थी, लेकिन आजकल जवानी में ही छोटे छोटे बच्चों को घुटनों में दर्द होता है, हड्डियों में दर्द होता है, वो झुक नहीं सकते, उनकी पीठ में प्रॉब्लम आ जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ दो बेहतरीन चीजें। एक तो हम होममेड ऑयल बनाएंगे जिसकी मसाज आपने जॉइंट्स पे करनी है, हड्डियों पे करनी है, जहां भी आपको दर्द की समस्या है वहां करनी है। और दूसरा मैं आपको एक ड्रिंक बताऊंगी बना के, और पीने का सही तरीका भी हम देखेंगे। तो आपने वीडियो पूरा और ध्यान से देखना है। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका कुदरत केयर में, और मैं हूं मोनिका। आज भी आपके लिए कुछ यूनिक, कुछ नया और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अगर आप पहली बार इस तरह का कोई ऑयल अपनी बॉडी पे लगा रहे हैं तो नारियल का तेल परफेक्ट है दोस्तों, नहीं तो आप कोई भी तेल ले सकते हैं। उसमें 1 चम्मच आपने मिलाना है राई। राई की जो गुडनेस होती है ना वो बहुत अच्छी होती है। जैसे आपको पता है कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करती है राई। हाँ, आधा चम्मच हम यहाँ ले रहे हैं मेथी। 1 चम्मच राई, आधा चम्मच मेथी दाना, और आधा ही चम्मच हम यहाँ ले रहे हैं अजवाइन का। रेशो ध्यान रखिए, मात्रा कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। एक टुकड़ा हम ले रहे हैं यहाँ तेज पत्ता। तेज पत्ता हमारे लिए बहुत बेहतरीन होता है दोस्तों। इसके बाद ध्यान रखिए, हमने लौंग या काली मिर्च में से एक ही चीज़ लेनी है। दोनों चीज़ें मिलाने की आवश्यकता नहीं है। या तो आप 4 से 5 लौंग ले लीजिए या 4 से 5 काली मिर्ची ले लीजिए दोस्तों। रॉ वाली ली है हमने। एक छोटा टुकड़ा हम यहाँ दालचीनी का ऐड कर। अच्छा, एक आध मसाला अगर आपके पास नहीं भी उपलब्ध है ना तो वो स्किप भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं। बहुत सारी गुडनेस हमने इसमें मिलाई है तो टेंशन नहीं लेनी। अच्छा, यहाँ मैं मिला रही हूँ सफ़ेद तिल। अगर आपके पास काले तिल हैं तो वो तो और भी बहुत अच्छे होते हैं। मेरे पास उपलब्ध नहीं थी तो मैंने सफ़ेद तिल मिलाए हैं। ठीक है। अच्छा, अभी आपने क्या करना है, इसको बिल्कुल धीमी आंच पे आपने इसको उबलने देना है, और थोड़ा अच्छे से थोड़ा झाग झाग जैसा गर्म हो जाएगी तब हमने इसमें मिक्स करना है थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अच्छा, हल्दी के लिए ना बड़ी कंट्रोवर्सी होती है ये वाली हल्दी, अम्बा हल्दी, गीली हल्दी, सूखी हल्दी, कौन सी हल्दी। तो जिस हल्दी की आपकी बॉडी को आदत है आप उसी हल्दी का इस्तेमाल करें, शरीर पे लगाने पे भी और आप खाने में भी। तो पहले ना हल्दी डालने से पहले ध्यान रखना है, आप थोड़ा सा तेल ये इस तरह से गर्म हो जाना चाहिए। ठंडे तेल में मतलब नहीं है, एक उबाला आ जाए उसके बाद आप हल्दी मिला सकते हैं। अच्छा, फिर आपने क्या करना है, इसको धीमी आंच पे इसको थोड़ा उबलने देना है। अब आपको लगेगा कि भाई स्मेल आने लगती है हल्दी की, तो बहुत ज़्यादा भी नहीं उबालना है आपने। ऐसा ही ना करें कि भाई हल्दी को जलाई दे, उसकी सारी गुडनेस ही जला दें आप, ऐसा बिल्कुल ना करें। और फटाफट से कमेंट करके बताइए कि आप मुझे कौन सी सिटी से देख रहे हैं। मैं कोशिश करूँगी जिस सिटी के लोग ज़्यादा होंगे हम उनकी डिमांड का वीडियो भी बनाएंगे बहुत जल्द। तो ये इस तरह से 2 से 5 मिनट उबल गया है। उसके बाद आपने इसको कांच या मिट्टी के बर्तन में निकाल के रख लेना है। मेटल का बर्तन इस्तेमाल नहीं करना है। छान लीजिए अच्छे से। अच्छा, इसकी मसाज छोटे बच्चों को भी कर सकते हैं। जहाँ जहाँ आपको दर्द हो रहा है वहाँ सुबह शाम दोनों टाइम आपने इसकी मसाज करनी है। इसको स्टोर कर करके 3 से 4 महीने खराब नहीं होता है। अब बढ़ते हैं अपने मिल्क की तरफ। दूध बनाने के लिए आपने 1 गिलास, जितना भी दूध आप एक बार में पीना चाहते हैं आप उतना ले लीजिए। उसमें आधा चम्मच हमने यहाँ मिलाया है नॉर्मल किचन वाली हल्दी। दोस्तों, किचन वाली हल्दी ही बेहतर होती है, कंफ्यूज ना होए। अच्छा, अगर आपको डायबिटीज़, बीपी, कोलेस्ट्रॉल की समस्या है तब आपने इसमें घी नहीं मिलाना है। अगर कोई समस्या नहीं है तो 1 चम्मच देसी घी गाय का शुद्ध जरूर मिलाए। अच्छा, मीठे के लिए मैं यहाँ गुड़िया शक्कर डाल रही हूँ। आप शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन शहद हमने जब ये नॉर्मल हो जाए तब मिलाना होता है। लेकिन इसमें शहद थोड़ा सा प्रेफरेबल नहीं है क्योंकि इस दूध को हमने गरम गरम लेना है। ठीक है। अच्छा, दूध को जब आपने छानना है तब आपने ध्यान रखना है कि झाग बननी चाहिए उस पर। हाँ, ये देखिए इस तरह से मैंने इसको छाना है तो झाग बननी चाहिए। यहाँ सारा खेल इस दूध की झाग का है दोस्तों। ये झाग आपकी हड्डियों की मोबिलिटी को बढ़ाएगा।
पीने के लिए आपने वॉक करते करते, देखो मेरी मम्मी किस तरह से बड़े ध्यान से प्यार से पी रही है ना, वॉक करते करते ऐसे पीती है रोज शाम को। ये झाग बना बना के, दूध नहीं, झाग, झाग जो होती है ना, झाग पीते जाना है आपने। और ये आप रात को सोने से पहले अगर पिएंगे तो बेहतर होगा। इसके बाद आपने ठंडा पानी पूनी कुछ नहीं लेना है। अब दिन में 2 बार ये तेल लगाइए और दिन में 1 बार रात को सोने से पहले झाग बना बना के वॉक करते करते इस दूध को जरूर पीजिए। दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। ऐसे और भी मजे मजे के वीडियोस आपके लिए लेके आती रहूंगी। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आपके लिए यूनिक कंटेंट लेके आऊँ। बस आप अपना प्यार मुझ पे ऐसे ही लुटाते रहिए। हम जल्द मिलेंगे दोस्तों, नई वीडियो, नई इन्फॉर्मेशन और नई जानकारी के साथ। तब तक बहुत सारा अपना ध्यान रखिए। बाय बाय।